दोस्तों टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों ये मारुति का अल्टो गाड़ी है, 2010 का मॉडल है। तो गाड़ी में कस्टमर का कंसर्न है कि सीएनजी में बराबर गाड़ी चलती है, लेकिन जैसे भी पेट्रोल में डालेंगे तो गाड़ी मिसिंग होती है। तो मैंने इसके ऊपर देखा तो उसका 1 नंबर इंजेक्टर का जो उसके अंदर जो करंट आता है वो करंट आ रहा है, लेकिन मिसिंग हो रही है गाड़ी। तो देखते हैं इसके अंदर क्या फ़ॉल्ट है। तो पहला तो मैं गाड़ी को करता हूँ स्टार्ट। और गाड़ी स्टार्ट कर दिया और यहाँ पे उसका कोई चेक लाइट भी नहीं आ रहा है। और स्कैनर पे भी कोई फॉल्ट कोड है नहीं है। तो मैं दिखाता हूँ एक बार। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे बता रहा है नो फॉल्ट कोड। तो ऐसा तो स्कैनर पे बराबर बता रहा है, लेकिन इसके अंदर 1 नंबर इंजेक्टर काम नहीं कर रहा है। तो ऐसे टाइम पे आपको दिखाता हूँ कि इसका पल्स कैसा चेक करने का और मल्टीमीटर से फॉल्ट को कैसा पकड़ने का। गाड़ी अभी सीएनजी मोड पे है और आपको मैं दिखाता हूँ आगे से। तो सीएनजी में गाड़ी फर्स्ट क्लास चल रही है। लेकिन जैसा भी मैं पेट्रोल में डालूँगा, तो मैं इसको पेट्रोल में डालता हूँ तो गाड़ी अभी मिसिंग करना चालू हो जाएगा। अभी ये पेट्रोल पे गया, लेकिन अभी मिसिंग होना चालू हो जाएगा। तो अभी गाड़ी पेट्रोल पे है और गाड़ी देखेंगे तो ये मिसिंग कर रही है। और देखेंगे तो यहाँ पे 1 नंबर इंजेक्टर में इसका करंट नहीं आ रहा है। आपको दिखाता हूँ मैं। तो ये 1 नंबर सॉकेट है इसका, तो उसको मैं खोलता हूँ तो गाड़ी के ऊपर कुछ भी असर नहीं हो रहा है। गाड़ी ओके रहती है तो वाइब्रेशन होता है। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे उसका सप्लाई भी नहीं आ रहा है। तो आपको दिखाता हूँ मैं। और यहाँ पे 1 नंबर सॉकेट में मैंने टेस्टिंग बल्ब लगाया, लेकिन यहाँ पे कोई लाइट जल नहीं रहा है। और इसके बदले मैं मल्टीमीटर लगाऊंगा तो सप्लाई उसमें आ जाएगा। तो आपको दिखाता हूँ। टेस्टिंग बल्ब पे तो सप्लाई आना चाहिए, लाइट ब्लिंक करना चाहिए, लेकिन नहीं कर रहा है। लेकिन मल्टीमीटर लगाऊंगा तो सप्लाई आ जाएगा। आपको दिखाता हूँ मैं। तो दोनों वायर मल्टीमीटर का प्रोब मैंने लगा दिया और यहाँ पे 20 वोल्ट पे सेट किया मैंने, 20 डीसी पे। तो देखेंगे तो यहाँ पे 13.39 के आसपास उसका आ रहा है। मतलब मल्टीमीटर से उसका जो रीडिंग है परफेक्ट शो हो रहा है, लेकिन टेस्टिंग बल्ब से अपन देखेंगे तो उसका रीडिंग नहीं आ रहा है। तो इसके अंदर एक मेन आता है और दूसरा पल्स आता है। तो आपको वो भी दिखाता हूँ मैं कि उसको कैसा चेक करने का। तो टेस्टर मैंने ग्राउंड को कनेक्ट कर दिया और उसका इसके अंदर देखेंगे कि इसके अंदर मेन आ रहा है क्या। तो इग्निशन स्विच ऑन करने के बाद यहाँ पे मेन आना चाहिए। तो ऑन कर, स्विच ऑन किया तो यहाँ पे लाइट जल रहा है। इट मीन्स ये अपना मेन बराबर है। अभी साइड के वायर में पल्स आएगा तो उसके लिए मैं दूसरा एलईडी बल्ब यूज़ करूँगा। आपको दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ पे ये टेस्टर है और यहाँ पे मैं दूसरा एलईडी बल्ब लाया। तो इसके अंदर सेल्फ में उसके अंदर देखते हैं, वो भी मैंने ग्राउंड को कनेक्ट किया है। और यहाँ पे देखेंगे कि इसके अंदर सेल्फ मारने पे इसमें पल्स आ रहा है क्या। और स्टार्टिंग में भी इसके अंदर ब्लिंकिंग करेगा लाइट। तो आपको मैं दिखाता हूँ। सेल्फ मार, तो ये ब्लिंकिंग कर रहा है। इट मीन्स इसके अंदर पल्स भी आ रहा है, लेकिन इसके अंदर फॉल्ट है कि पल्स जितना आना चाहिए उतना नहीं आ रहा है। तो इसके लिए मैं इसका ईसीएम चेंज करूँगा। उसका मेन भी आ रहा है, पल्स भी आ रहा है, लेकिन जितना होना चाहिए उतना नहीं आएगा, तो फिर इंजेक्टर काम नहीं करेगा। तो ये इसके अंदर जो फॉल्ट है, पल्स आ रहा है लेकिन जितना होना चाहिए ईसीएम से उतना नहीं आ रहा है। तो मैं इसका ईसीएम रिप्लेस करके देखता हूँ कि ये गाड़ी का मिसिंग जा रहा है क्या। चालू रख। अभी भी देखेंगे, मैंने स्टार्ट किया हुआ है लेकिन गाड़ी मिसिंग है। और यहाँ पे टेस्टिंग बल्ब से देखेंगे तो यहाँ पे इसका सप्लाई भी नहीं आ रहा है। आपको टेस्टिंग बल्ब भी दिखाता हूँ मैं। टेस्टिंग बल्ब अपना चालू है और यहाँ पे देखेंगे
तो यहाँ पे उसका सप्लाई जो है यहाँ पे भी लाइट जलना चाहिए, ब्लिंक होना चाहिए। तो यहाँ पे ब्लिंक नहीं हो रहा है। मैंने यहाँ पे सॉकेट कनेक्ट किया हुआ है लेकिन ब्लिंक नहीं हो रहा है। तो ऐसा कभी फॉल्ट आता है तो एक बार वायरिंग चेक करने के बाद ECM डाल के देखना पड़ेगा। तो एक बार डाल के देखते हैं कि ये अपना फॉल्ट रिजॉल्व हो रहा है क्या। तो गाड़ी तो स्टार्ट है लेकिन मैंने अभी एक दूसरा ECM लाया है, तो ये लगा के देखते हैं कि ये अपना प्रॉब्लम क्लियर हो रहा है क्या। और उसका लोकेशन दिखाता हूँ आपको मैं। तो लेफ़्ट साइड में इसका ग्लो बॉक्स के नीचे है उसका लोकेशन। यहाँ पे उसका सॉकेट लगाया हुआ है ऑलरेडी। तो यहाँ पे मैं दूसरा ECM लगा के देखता हूँ। तो दूसरा ECM मैंने लगा दिया और यहाँ पे उसका ओल्ड ECM है। और ये ECM कोडिंग करना पड़ता है। यहाँ पे लिखा है IMB का इट मीन्स होता है कि ये इमोबिलाइजर सिस्टम है, तो इसको कोडिंग करना पड़ता है। उसमें ओल्ड आता है 2005 का मॉडल, तो उसमें कोडिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन 5 के बाद में कोडिंग करना पड़ता है जिसमें IMB लिख के आता है। तो उसको ऑलरेडी मैंने लॉन्च से कोडिंग किया हुआ है और इसका कोडिंग कैसा करने का उसका वीडियो ऑलरेडी बना है। तो वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं डायरेक्ट दिखाऊंगा कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो रहेगा। तो गाड़ी को करता हूँ मैं स्टार्ट और यहाँ पे मैंने उसको पेट्रोल पे सेट किया हुआ है। ये पेट्रोल पे, तो इग्निशन स्विच ऑन करते हैं और मारते हैं सेल्फ। मैंने सेल्फ मार दिया और गाड़ी में अभी कोई भी मिसिंग नहीं है पेट्रोल में, जो पहला मिसिंग करता था। और अभी देखेंगे कि इसके अंदर सॉकेट के अंदर सप्लाई नहीं आ रहा था, मतलब सप्लाई आ रहा था लेकिन टेस्टिंग बल्ब से करंट नहीं आ रहा था। तो अपन देखते हैं बल्ब लगा के ऑन कर। उसका मैंने सॉकेट निकाल दिया और वाइब्रेशन चालू हो गया। इट मीन्स ये अपना काम करना सिलेंडर चालू हो गया। तो उसको अपन टेस्टिंग बल्ब से लगा के देखते हैं कि इसके अंदर करंट आ रहा है। तो यहाँ पे उसका बल्ब जल रहा है, आपको दिखाता हूँ मैं, इसमें करंट आ रहा है। तो अभी ऐसा कभी फॉल्ट आता है तो सप्लाई मेन भी आ रहा है, सिग्नल उसका जो पल्स भी आ रहा है, फिर भी इंजेक्टर मिसिंग होता है, तो एक बार ECM डाल के आपको चेक करना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया रहेगा। जय हिंद दोस्तों।